हेलो फ्रेंड, आप लोग कैसे हैं। हमें उम्मीद है आप लोग अच्छी तरह खैरियत से होंगे। एक SL9 का इंजन है, इसका सील लीक कर गया है हाउसिंग साइड का, और हेड गैस्केट इसका लीक हुआ है। इसका टाइमिंग प्लेट से लीकेज हो गया है। हाई प्रेशर फ्यूल इंजेक्शन पंप से लीकेज हो गया। अभी इसको हम खोल रहे हैं, डिस्पेंडल करेंगे, टाइमिंग चेंज करेंगे, टाइमिंग सील का हेड गैस्केट डालेंगे, उसके बाद टेप फिट करेंगे, फिर आप लोग को शेयर करेंगे। वीडियो अच्छी लगे लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर कीजिए। आ रहा है।